फ्रेंड्स इस बाइक के अंदर स्टार्टिंग प्रॉब्लम है, किक मारते हैं तो कंप्रेसर नहीं है और आगे से हेड के पास से थोड़ी पुच पुच की आवाज़ आ रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, हम किक मारकर आप लोगों को दिखाते हैं। आप ये देखिए किक बिल्कुल फ्री है और यहाँ पर आगे हल्की सी आवाज़ भी आ रही है फच फच की। देखते हैं फ्रेंड्स आखिर इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है। इसका हेड गैस्केट बेकार है या कुछ और प्रॉब्लम है। ये हमारा हेड गैस्केट होता है फ्रेंड्स। कहीं हेड गैस्केट लीक हो जाता है तब भी दिक्कत करती है, कंप्रेसर चला जाता है और पुछ पुछ की आवाज़ आती है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसका प्लग खोल कर देखते हैं कहीं प्लग तो उसका ख़राब नहीं है। देखिए फ्रेंड, इसको ये देखिए, हमको इसका प्लग ख़राब लग रहा है। देखिए प्लग की कंडीशन आप लोगों को हम दिखाते हैं अभी खोल कर। ये देखिए फ्रेंड्स, हम प्लग खोल लेते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं इस गाड़ी के अंदर फॉल्ट आखिर है क्या। ये देखिए हमने प्लग खोल लिया है और प्लग की कंडीशन आप देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये प्लग टूट गया है, चटक गया है और इसी वजह से गाड़ी एयर ले रही है, यानी हेड से कंप्रेसर नहीं बन पा रहा है सही तरीके से, यहाँ से प्रेशर निकल जा रहा है। ये देखिए कितनी बुरी हालत हो चुकी है, यहाँ से प्लग टूट गया है और यहाँ से भी इसकी ये बिल्कुल घूम रही है। चलिए फ्रेंड्स, हमारे पास न्यू प्लग है, हम न्यू प्लग को डाल लेते हैं और इसको फिटिंग करके देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं होती है, कहीं इसका गैस्केट तो लीक नहीं है। चलिए सबसे पहले हम इसका प्लग लगा लेते हैं नया वाला। आप ये देखिए कंडीशन कितनी बुरी हो चुकी थी पुराने प्लग की। चलिए अब नया प्लग लगा लेते हैं। इस प्लग को हम बढ़िया करके टाइट कर देंगे फ्रेंड्स। हमने 16 नंबर के पालने से बढ़िया करके इसको टाइट कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया तरीके से हमारा प्लग टाइट हो चुका है और प्रॉब्लम हमारी प्लग की ही थी। इस प्लग की प्लग टूटा हुआ था और इस वजह से यहाँ से एयर ले रही थी, इसलिए आवाज़ आ रही थी और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। चलिए फ्रेंड्स, हमने प्रॉब्लम ठीक कर दी है और स्टार्ट करके देखते हैं स्टार्ट होती है नहीं होती है। देखिए फ्रेंड्स, बाइक स्टार्ट हो चुकी है बढ़िया तरीके से। प्रॉब्लम यही थी, इसका प्लग टूट गया था और यहाँ से एयर ले रही थी हेड। फ्रेंड्स, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हैं आपको हर रोज़ इसी तरह की नॉलेज मिलती रहे बाइक की, तो आप हमारे चैनल कादरी ऑटो सर्विस को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।